काम मुश्किल नहीं है, शुरुआत डराती है। हम काम टालते नहीं हैं, हम असल में खुद से भागते हैं। डर लगता है कि ठीक से नहीं होगा, कि फेल हो जाएंगे, कि लोग क्या कहेंगे। इसीलिए हम कहते हैं थोड़ी देर बाद शुरू करेंगे। लेकिन सच्चाई ये है, काम शुरू करने से पहले मन सबसे ज्यादा भारी होता है। जैसे ही तुम पहला छोटा कदम लेते हो, डर थोड़ा थोड़ा कम होने लगता है। आज सब कुछ मत करो, बस एक छोटा काम शुरू करो, क्योंकि शुरुआत पर जीत मिल गई तो आलस अपने आप हार जाता है। इस वीडियो को सेव करो और अभी एक छोटा काम शुरू करो। सुकून है, तू ही मेरी जान है, तेरे बिना ये दुनिया भी बस एक खाली मकान है।